टम्बल डेवलपमेंट में मशीन फंस गई है, लोडर फंस गया है। लोडर है व्हील लोडर। इसको मशीन निकालेगी। अब नदी में भी जा सकता है ये, लेकिन देखते हैं देखे मिट्टी हटाई जा रही है, इसकी साइड होगी। बुरी तरह फंस गया है ये। भाई आएगा ये हेडर आ गया इधर। फोर इंटू नहीं 4XW। हाँ ये निकालेगा अभी, हेडर निकालेगा। हेडर जा रहा है, हेडर की मदद से निकाला जाएगा। जापान यहाँ से पकड़ के निकालेगी भाई इसको। पलटी करवावा चाहिए मुझे बताओ। रात से उठा नहीं खींच दे तो नहीं आ जाते अपना आप। रस्सी टूट जाएगी। मशीन ही नीचे जा रही है। थोड़ा बहुत खिसक गए दीवार से इधर। शानदार तरीका है। हल्का हल्का साइड में आ रहा है। पावर बहुत लग रही है। बस नहीं तो पलटी मार जाएगा। निकल गया भाई, निकल गया। निकाल दिया। बस निकल। गड्ढा बहुत भयंकर हो गया था। सर नहीं होता तो नदी में जाता भाई।
निकल गया भाई, निकल गया।